आज आए हुए हैं टॉप लोडर का वॉशिंग मशीन हमको देखने के लिए। इसमें कंप्लेन है कि पानी नीचे से छर छर चू जाता है। खोलने से पहले जो पीछे का सारा 6 स्क्रू जो है बैक कवर खोल दिए। उसके बाद देखिए तो ड्राम तो पूरा कटा हुआ है। ड्राम पूरा कटा हुआ जिसके कारण जो पानी जैसे भराता है पानी पूरा जो है सो चू जाता है। कंपनी जो है LG वोल्टास का जो है वोल्टास कंपनी का जो ये टॉप लोडर वॉशिंग मशीन है। LG का तो सुने थे, सैमसंग का सुने थे, हायर का सुने थे, गोदरेज का सुने थे, मगर वोल्टास का जो है टॉप लोडर वॉशिंग मशीन लाइफ में हम पहली मर्तबा देख रहे हैं। के अंदर जो छेदा हो गया है, ड्राम को जो फाड़ दिया है। ये जो 4 रिंग का स्क्रू इसके अंदर घुसा हुआ था। 4 रिंग अंदर में जो है घुसने के कारण जो पूरे ड्राम को जो है फाड़ दिया और ड्राम तो तहस नहस हो गया है। अब इसको तो हम सारा खोल दिए हैं, जो बॉडी को भी काट दिया। उसके बाद जो है सो हम ये एमसिल को जो अच्छी तरीके से सान लिए हैं। 10 रुपया में एमसिल का डब्बा दिया है। एमसिल को सारा सेटिंग मिला देने के बाद अच्छी तरीके से उसको हम टाइट कर दिए हैं। एमसिल का काम मेरा कंप्लीट हो जाने के बाद उसके बाद ये फेविक्विक जो भी अच्छी तरीके से चारों तरफ से हम उसको डाल देंगे। फेविक्विक चारों तरफ से अच्छी तरीके से डाल दिए हैं। देख रहे हैं पूरा जो है एमसिल जो है फेविक्विक से पूरा भीग गया। अब इसको सूखने के लिए 24 घंटा हम छोड़ देंगे। 24 घंटा के बाद ही हम जो कस्टमर को बोल दिए हैं चलाने के लिए। उसके बाद जो है पल्सेटर भी सारा स्क्रू लगा दिए हैं। इसी द क्वालिटी द वेरी नाइस द वोल्टास सैमसंग टॉप लोडर वॉशिंग मशीन ओके।